फार्म ट्रैक की 3 ऐसी चीज़ें जो इसको पूरे सेगमेंट में सबसे अलग बनाती है, जो और किसी भी ट्रैक्टर में नहीं आती। 60 की मैं बात कर रहा हूँ। पहला एलईडी इंडिकेटर्स, एक बार मैं आपको ऑन करके दिखा देता हूँ। चाहे कौन सी भी कंपनी का ट्रैक्टर हो, लेकिन इंडिकेटर अगर उसको मॉडिफाई करना है तो सबसे पहले फार्म ट्रैक 60 वाले लगेंगे। इसका इंजन जिसमें 127 mm का बोर आता है और ये अपनी पूरी पावर 1800 रेटेड RPM पर निकाल देता है, जो सबसे कम है पूरे सेगमेंट में। 1800 RPM पर ट्रैक्टर चलेगा तो वाइब्रेशन और तेल का खर्चा भी कम होगा। और तीसरा है जो T20 20 स्पीड का गियर बॉक्स, जो कि किसी भी ट्रैक्टर में नहीं आता और देखने में ये बहुत ज़्यादा प्रीमियम लगते हैं। ज़्यादा गियर ऑप्शन की अगर किसी ट्रैक्टर में आते हैं 50 HP में, तो वो आपका फार्म ट्रैक 60 हो।